दोस्तों बारिश का वेदर है, बाहर थोड़ा थोड़ा बारिश सुबह से हो रहा है। मैं अभी जा रहा हूँ हॉस्पिटल के रास्ते से जाते हुए। अभी रास्ते में लेटेस्ट चीज़ दिखा मैंने। ये देखिए, लोग तो छतरी, जो छोटा मोटा छतरी इस्तेमाल करते हैं, ये पूरा गार्डन वाला जो बड़ा छतरी, टेक्नोलॉजी फुल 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 पावर, पूरा एकदम सही जुगाड़। जियो।